नमस्कार साथी, नंबर 1 का में आपका स्वागत है। जैसे कि आप ये देख रहे हो, रसगुल्ले का ये पॉट है। एक बैडमिंटन वाली चिड़ी जो आती है टूट गई थी, इसमें नीचे का हिस्सा निकाल के इसको चिपका दिया ग्लू स्टिक से, जैसे कि आप ये देख रहे हो। और इसमें इसी के आकार की एक पन्नी काट के हम लगा देंगे। ये पक्षियों के लिए पानी और खाने के लिए हो जाएगा। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा? अच्छा लगा हो तो लाइक करो, सब्सक्राइब करो, कमेंट करो, दोस्तों में शेयर करो। वीडियो के अंत में रहने के लिए आपसे भी धन्यवाद।